जी अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं गुजरांवाला में और मॉल ऑफ गुजरांवाला के बाहर ये जो मनाज़र हैं ये बहुत ही दिलकश और दिलकश मनाज़र हैं कि किस तरीके से इतनी ज़्यादा आवाम एक दरिया के सूरत में बाहर निकल आई है और नए साल का वेलकम करने के लिए जोश और जज्बे के साथ यहाँ पे मौजूद हैं। और कितना रश है, फैमिलीज़ हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, नौजवान हैं जो कि सब नए साल को खुशामदीद कहना चाहते हैं और नई उम्मीदों के साथ नए साल का आगाज़ करना चाहते हैं कि उनकी जो ज़िंदगी है वो और ऐसी कई बहारें देखें और कई ऐसे साल उनकी ज़िंदगी में आए। खूबसूरत फायरवर्क यहाँ पर हो रहा है और एक अच्छी खासा जमे गफ़ीर है। गुजरांवाला ने यह साबित किया है कि गुजरांवाला किसी बड़े शहर से पीछे नहीं है और नए साल को जिस तरीके से वो वेलकम करते हैं, जितने खुले दिल से और ज़िंदा दिल से उन लोगों ने इस्तकबाल किया है, मेरे ख्याल से पाकिस्तान में इस वक्त किसी ने भी ऐसा इस्तकबाल नहीं किया। बहुत दूर बैठा करिए। Don't